हेलो फ्रेंड्स, अप्रैल 360 इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका फिर से स्वागत है। और आज मेरे पास है एक पॉपुलर मॉडल, नियर मिंट कंडीशन, ऑलमोस्ट लाइक न्यू यामाहा नेचुरल साउंड कैसेट डेक, जिसका मॉडल नंबर है KXW421। ये 321 से एक नॉच ऊपर मॉडल है। तो यहाँ पे आपको मिल जाती है फ्रेंड्स स्टैंड बाई का ऑप्शन, स्टैंड बाई और पावर ऑन। यहाँ पे आपको कैसेट का प्लेबैक मोड, डॉल्बी बी और सी नॉइस रिडक्शन आपको यहाँ से मिलता है। काउंटर रिसेट नॉर्मल और रिवर्स डायरेक्शन का। यहाँ पे आपको प्ले, फॉरवर्ड, रिवाइंड, सर्च को आप यूज़ कर सकते हैं कोई भी ट्रैक के पहले जाने के लिए या बाद में पहुँचने के लिए। स्टॉप, इजेक्ट, नॉर्मल और हाई स्पीड डबिंग। यहाँ पे आपको मिलते हैं फ्रेंड्स राइट साइड का रिवाइंड, प्ले, फॉरवर्ड, स्टॉप। यहाँ पे आपको रिकॉर्ड और पॉज, म्यूट, सर्च, एजेक्ट। प्ले ट्रिम करने से फ्रेंड्स आप ट्रेबल को जो है घटा बढ़ा सकते हैं। ये एक्सटर्नल रिकॉर्डिंग के लिए आपका बैलेंस, लेफ़्ट और राइट, और यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग का लेवल मिल जाता है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपका फोन्स इनपुट आप लगा सकते हैं। तो ये मॉडल मेरे पास आया है, बहुत अच्छा कंडीशन में आया है फ्रेंड्स। तो अभी इसका वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स कर लेते हैं इसका स्टैंड बाई ऑन। यहाँ से ऑन हो गया। डिस्प्ले आप देखिए फ्रेंड्स, डिस्प्ले अभी कुछ इस तरीके का दिख रहा है। रीसेट करता हूँ, डिस्प्ले रीसेट हो गया। इधर का भी डिस्प्ले रीसेट हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, अब कैसेट कंपार्टमेंट एक बार आप लोगों को मैं दिखा दूँ। एकदम नया जैसा, नीट एंड क्लीन। हेड बहुत अच्छी कंडीशन में है। तो ये कैसेट मैं इसमें दोबारा लगा देता हूँ फ्रेंड्स। पहले इसको एक बार रिवाइंड करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रिवाइंड हो रहा है, साइलेंट मैकेनिज्म है। स्टॉप, फॉरवर्ड, देखिए फ्रेंड्स फॉरवर्ड हो रहा है। प्ले करते हैं। रिवर्स, फॉरवर्ड करते हैं थोड़ा। स्टॉप करते हैं फ्रेंड्स। इसी कैसेट को मैं इधर एक बार प्लेबैक करता हूँ। रिवाइंड करते हैं फ्रेंड्स। देखिए रिवाइंड हो रहा है, काउंटर चल रहा है। स्टॉप, फॉरवर्ड, देखिए फॉरवर्ड हो रहा है। प्ले करते हैं फ्रेंड्स। डायरेक्शन, दोनों साइड में ही प्लेबैक ज़बरदस्त क्वालिटी की आ रही है, चाहे वो रिवर्स में, चाहे डेक ए में, चाहे डेक बी में। तो मैं एक छोटा सा रिकॉर्डिंग करके भी फ्रेंड्स देख लेते हैं इसमें। तो मैं हाई स्पीड डबिंग ही कर रहा हूँ। स्टॉप करते हैं फ्रेंड्स। कार्बन कॉपी रिकॉर्डिंग है फ्रेंड्स, एकदम कॉपी बुक रिकॉर्डिंग हो रही है। सेट का आवाज़ सुनते ही और इसका फिज़िकल कंडीशन को देखते आप समझ सकते हैं कि सेट की क्वालिटी क्या है। तो मैं इसको आप लोगों को बैक साइड से भी दिखा दे रहा हूँ।
ये इसकी बैक साइड की कंडीशन फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे, एकदम नीट एंड क्लीन है। यहाँ पे यामाहा कॉरपोरेशन का लोगो वगैरह लगा हुआ है और यहाँ पे पावर इनलेट है और यहाँ पे आपको मिल जाता है लाइन इन और लाइन आउट। तो ओवरऑल बैक साइड की कंडीशन बहुत अच्छी है इसकी। तो जो भी फ्रेंड्स इस सेट को लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकते हैं। इसकी प्राइस जो है आपको टाइटल में दिख जाएगी। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।